हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बेनाडिल सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ जो JNTL कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। जिस किसी को भी सर्दी, खांसी, गले में खराश आदि की समस्या हो वो इस सिरप का प्रयोग कर सकता है। ये वीडियो केवल जानकारी पर्पज से बनाया गया है। किसी भी दवा का प्रयोग बिना डॉक्टरी सलाह के ना करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमें फॉलो करें।